नमस्कार दोस्तों, क्या कैसे करें में आपका स्वागत है। कुछ जनरल नॉलेज की बात कर लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? मोर। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? गंगा डॉल्फिन। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? आम। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? कमल। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? बरगद। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना है? 3.2। भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम। भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? संवत। राष्ट्रगान की अवधि कितनी है? 52 सेकंड की। रेडियो एक्टिवता की खोज किसने की थी? हेनरी बैकरल ने। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से। मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? हीरा। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? राटजन ने। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया? तांबा। अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसे दिखाई पड़ता है? काला। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने। दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? राजघाट। भारत में पहली रेल कहां से कहां तक चली? मुंबई से थाने तक। भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई? कोलकाता में। तो आपको ये 25 प्रश्न दोबारा से हमने वीडियो बनाएंगे एक और उसमें और डालेंगे। आप कृपया वीडियो को देखते रहें। यदि आपकी कोई परीक्षा है तो आप इससे अच्छी तैयारी कर सकेंगे। हम ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी से अच्छी वीडियो डालेंगे। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद। वंदे मातरम।